Welcome to Kalinga Tutorial, Santikanan Lane near FM College, Baleshwar. Online classroom. Today we are going to discuss about grammar. Narration means direct speech to indirect speech. Direct speech to indirect speech. We have to follow some guidelines before making out direct speech to indirect speech. We have to follow some guidelines. First, we shall discuss the guidelines. Number one is that inverted comma will be removed. That means when we do direct speech to indirect speech, definitely inverted comma will be removed. Number two is that will be added but in case of imperative sentence and interrogative sentence, this is exceptional. That means imperative sentence and interrogative sentences do not allow that. While we do the exercise of direct speech to indirect speech. Number three, the reporting verb says what the speech is. Exactly, according to reporting verb, the reporting verb always decides the statement of the person. Number four, in case of imperative sentence the reporting verb will be changed to request, order, advice, told. That means in case of imperative sentence, imperative sentence means the sentence generally starts with a verb or it refers to request, order, advice, warning. These are called imperative sentence. So in case of imperative sentence,
the reporting verb will be changed to request, order, advise, told. Next, number 5. In case of imperative sentence, we use to before main verb. In case of imperative sentence, the main verb takes stop. That means before main verb stop is used when we do the exchange of direct speech to indirect speech. Number 6. In case of yes no question, we use if or whether instead of that. Instead of that we use if or whether only in yes no question, but not in WH question. Next, number 7. In case of WH question, the verb will be at last. The verb will be used at last. That means only WH question. If the sentence carries two clause, main clause and subordinating clause, if the subordinating clause will be starting with WH word, definitely the verb will be at last. Number 8. In case of imperative sentence, in case of imperative sentence, the speech will not be changed, but only two is used before main verb. Next, number 9. In case of interrogative sentence, the reporting verb will be asked. Only interrogative sentence may be yes no question or may be WH question. Definitely
the reporting verb will be asked. Next. Number 10. Must. Will be chanced to Number 10, must is a modal auxiliary. In case of direct speech to indirect speech, it will be changed to had to. That means when we see must in the sentence, I mean jete bele gote vakya re must ko dekhiba. तो सहीटा परिवर्तन हो डायरेक्ट रू इनडायरेक्ट स्पीच कला बेले हेड टू द सेंटेंस हैज मोरल अब्लिगेशंस अर्थात जो सेंटेंस रे गोटे मोराल भी आम बाध्य होने जो सेंटेंस टा मोस्ट मीनिंग ही आसो मोराल आम बाध्य होने सही सेंस रे मोस्ट करने हेड टू हिज नेक्स्ट नंबर 11 इफ द सेंटेंस रेफर्स टू historical statement that should be not sensed that means jo sentence ta gote historical statement ko bujhautubo देर विल बी नो चेंज सेठी किसी परिवर्तन हम ना नेक्स्ट जो सेंटेंस दैट मीन्स इफ द सेंटेंस रेफर्स टू universal truth there will be no change if the sentence refers to universal truth there will be no change then यूनिवर्सल ट्रुथ में किसी परिवर्तन हम ना साइंटिफिक ट्रुथ में किसी परिवर्तन हम हिस्टोरिकल स्टेटमेंट रे किसी चेंज हम ओनली दैट शुड बी एडेड नेक्स्ट द टेंस पैटर्न ऑफ डायरेक्ट स्पीच टू इनडायरेक्ट स्पीच कौन कौन भितर सब टेन्स चेंजेस हुए से विषय में डिस्कशन करवा फर्स्ट ऑफ ऑल द
मुझे बॉक्स करेगा दिस इज डायरेक्ट स्पीच एंड दिस इज इनडायरेक्ट स्पीच डायरेक्ट स्पीच इफ डायरेक्ट स्पीच कैरीज सिंपल प्रेजेंट जदि डायरेक्ट स्पीच रे सिंपल प्रेजेंट था इनडायरेक्ट स्पीच रे सेटा सिंपल पास्ट नंबर टू इफ डायरेक्ट स्पीच द वर्ब ऑफ डायरेक्ट स्पीच इज सिंपल पास्ट द वर्ब ऑफ इनडायरेक्ट स्पीच विल बी पास्ट परफेक्ट दैट मीन्स सिंपल प्रेजेंट टू सिंपल पास्ट सिंपल पास टू पास्ट परफेक्ट इट इज वेरी इजी टू मेक आउट नेक्स्ट नंबर थ्री इफ डायरेक्ट स्पीच कैरीज द वर्ब पास्ट परफेक्ट देन देयर विल बी नो चेंज तो यदि डायरेक्ट स्पीच रे पास्ट परफेक्ट थी इनडायरेक्ट स्पीच वर्बटे कौन से परिवर्तन हम ना नेक्स्ट नंबर फोर इफ द वर्ब ऑफ डायरेक्ट स्पीच इज प्रेजेंट परफेक्ट द वर्ब ऑफ इनडायरेक्ट स्पीच विल बी पास्ट परफेक्ट If the verb of direct speech is present progressive, the verb of indirect speech will be past progressive. If the verb of direct speech is past progressive, the verb of indirect speech will be past perfect progressive. Again, I am repeating. डायरेक्ट स्पीच रे भर्बटा जदि सिंपल प्रेजेंट रे थिबो इनडायरेक्ट स्पीच रे भर्बटा सिंपल पास्ट हे जिवो नेक्स्ट डायरेक्ट स्पीच रे भर्बटा जदि सिंपल पास्ट रे थिबो इनडायरेक्ट स्पीच रे भर्बटा पास्ट परफेक्ट हबो नेक्स्ट डायरेक्ट स्पीच रे भर्ब जदि पास्ट परफेक्ट थिबो इनडायरेक्ट स्पीच रे नो चेंज नेक्स्ट डायरेक्ट स्पीच भर्बटा प्रेजेंट परफेक्ट जदि थिबो इनडायरेक्ट स्पीच रे पास्ट परफेक्ट नेक्स्ट डायरेक्ट स्पीच जदि प्रेजेंट प्रोग्रेसिव थिबो इनडायरेक्ट स्पीच रे पास्ट प्रोग्रेसिव नेक्स्ट डायरेक्ट स्पीच जदि पास्ट प्रोग्रेसिव थिबो इनडायरेक्ट स्पीच रे पास्ट परफेक्ट प्रोग्रेसिव हेबो Besides, we have to follow some words which will be sensed. We have to remember the guidelines, we have to remember the
tense pattern to do indoor speech. तेणु आमको सबुबले मन रखा पड़ो डायरेक्ट स्पीच रु जो इंडायरेक्ट स्पीच आम जो स्टेटमेंट टाक चेंज करवा तेणु केत गाइडलाइंस मन रखा पड़ो नेक्स्ट टू ये जो टेन्स पैटर्न से मन रखा पड़ो आ वार्ड अच्छी जोटा डायरेक्ट स्पीच इंडायरेक्ट स्पीच कला बेल पर जाए दैट मीन्स डायरेक्ट स्पीच दिस थिले इंडायरेक्ट स्पीच दैट इज डायरेक्ट स्पीच दिस थिले इंडायरेक्ट स्पीच दोज नेक्स्ट द वर्ड हियर विल बी चेंज्ड टू देयर Next, hence will be changed to thence. Next, ago will be changed to before. Next, today will be changed to that day. Next, yesterday will be changed to previous day. Next, tomorrow. Will be changed to next day. So you have to remember these words. I will repeat कर दूँ उसे. जे direct speech जो थी today था, indirect speech ऐसे तो that day. Direct speech ये yesterday थे ले. Indirect speech ये previous day. Direct speech ये tomorrow थे ले. Indirect speech ये next day. नेक्स्ट डायरेक्ट स्पीच रे लास्ट डे थिले इंडायरेक्ट स्पीच रे प्रीवियस डे डायरेक्ट स्पीच रे लास्ट मंथ थिले इंडायरेक्ट स्पीच रे प्रीवियस मंथ डायरेक्ट स्पीच रे लास्ट ईयर थिले इंडायरेक्ट स्पीच रे प्रीवियस ईयर सो वी हैव टू रिमेंबर दीज वर्ड्स व्हिच आर वेरी एसेंशियल टू डू डायरेक्ट स्पीच टू इनडायरेक्ट स्पीच Then I am repeating each and every points and word and tense. The guidelines are more important to do direct speech to indirect speech. That means I am going to discuss the guidelines. The first one is. जोटा कि मुझे डिस्कसन करदे अलरेडी आउ थे रिपीट कर डायरेक्ट स्पीच रे जिते बड़े भी इनवर्टेड कमा थोड़ा ये जो इनवर्टेड कमा जोटा
सर चेंज इज है कि इंडियर स्पीच रे से इन्वर्टर कुमार रही बनाए। नेक्स्ट टू डायरेक्ट स्पीच को इंडियर स्पीच कला बेले नॉर्मली आम ए वर्ड गोटे यूज करू दैट से दैट कि सब जगह दैटा यूज हम ना वी हैव टू रिमेम्बर दैट द एक्सेप्शनल अर्थात कौ कौ जगह एक्सेप्शनल मो पॉइंट डाकि दीचे गोटे है इंपरेटिव सेंटेंस सेटी दिया लगे ना। सेकेंडली है इंटरोगेटिव सेंटेंस सेटी दिया लगे इंपरेटिव सेंटेंस से दिया लगे ना इंटरोगेटिव सेंटेंस से दिया लगे रेस्ट और सब जगह आम डायरेक्ट स्पीच को इंडोर स्पीच कला बेले दिया एटा सब इम्पोर्टेंट पॉइंट जोटा कि ऑलरेडी नोटेड जस्ट प्रीवियसली। नेक्स्ट टू द इम्पोर्टेंट वन इज दैट इन केस ऑफ इम्पेरेटिव सेंटेंस तेनाली इम्पेरेटिव सेंटेंस को डायरेक्ट स्पीच को इंडायरेक्ट स्पीच जिते बेले भी आम करवा तर मेन भर पूर्व टूटा यूज ओनली टू नॉट एनीथिंग जिते इम्पेरेटिव सेंटेंस अच्छे इन इंग्लिश व्हाट एवर मे बी द इम्पेरेटिव सेंटेंस इन इंग्लिश जस्ट बिफोर द मेन भर वी यूज टू मेन भर पूर्व ही टूटा लगे ये गोटे इम्पोर्टेंट कथ। नेक्स्ट रिपोर्टिंग भर का परिवर्तन है कि कौन कौन हम ए इम्पेरेटिव सेंटेंस जो रिपोर्टिंग वर्ब अच्छे से रिपोर्टिंग वर्बटा परिवर्तन है कि रिक्वेस्ट हो एडवाइस हम रिक्वेस्ट एडवाइस वन Told, asked, order, reporting order परिवर्तन है इस सब हो सो दैट डिपेंड्स ऑन सेंटेंस सेंटेंस सेंस अनुसार कौटी रिक्वेस्ट आसो कौट एडवाइस जो एडवाइस कराइ एडवाइस हम जो रिक्वेस्ट कराइ रिक्वेस्ट सिंपली टोल्ड कौट गोटे वार्णिंग देवा को जो पड़ो तेने वार्न हम ए भर गुड़ाक आमको नोट करा पड़े। नेक्स्ट इफ द सेंटेंस कैरीज दैट यस नो क्वेश्चन जोटा आम कह डब्ल्यूएच को छाड़देले आउ जो वाक्य क्वेश्चन मार्क थाए तो यस नो क्वेश्चन से येस नो क्वेश्चन आम कौन करूँ ना डायरेक्ट स्पीच रू इंग स्पीच कला बेले इफ बाट आम यूज करू आईदर इफ और वेदर जो थी गोटे आम यूज करवा गोटे द नेक्स्ट डायरेक्ट स्पीच रु इंडियर स्पीच कला बेले आमको दसटा दस मिनट सोर सोर सरला दसटा दस साढ़े दसटा आउट आस फिजिक्स करदे गोटे जाऊ गए गोटे चल डायरेक्ट स्पीच रु इंडियर स्पीच कला बेले
आमको देखा पड़ो रिपोर्टिंग घंटा कौ टेन्स रिपोर्टिंग भर्ब जो टेन्स से अनुसार स्टेटमेंटा परिवर्तन हो दैट इज इम्पोर्टेंट आउ जो जगह मस्ट थी डायरेक्ट स्पीच सपोज गोटे सेंटेन्स मस्ट अच्छे से मस्टा परिवर्तन सेटा हो हेड टू जो मस्ट मीनिंग थी मोरल ऑब्लिगेशन जोटा कि ऑलरेडी डिस्कशन कर दे रिपीट कर नेक्स्ट रिपोर्टिंग वर्ब ऑफ इंटरगेटिव सेंटेंस तो इंटरगेटिव सेंटेंस जनरली हम जानी छु दी प्रकार इंटरगेटिव सेंटेंस गोटे डब्ल्यूएच वर्ड रो आरंभ हुए आउ तेला यस ये दुई प्रकार जोटा कहूँ इंटरगेटिव सेंटेंस ये इंटरगेटिव सेंटेंस को आम जो टर्न करू इंडर स्पीच को तो रिपोर्टिंग भरटा सब आस्क है ऑलवेज आस्क रिपोर्टिंग भर नेक्स्ट इन केस ऑफ यूनिवर्सल ट्रुथ देयर विल बी नो चेंज यूनिवर्सल ट्रुथ रे देयर विल बी नो चेंज कौन से परिवर्तन हम नहीं साइंटिफिक ट्रुथ यूनिवर्सल ट्रुथ एंड हिस्टोरिकल स्टेटमेंट ये सब जगह कौन सी चेंजेस हम ना Now we will discuss different examples. Then you will be to clarify. Number one. The teacher said the sun rises in the east. जस्ट टू मार्क दैट ए सेंटेन्सटा को लक्ष्य कर यहाँ डायरेक्ट स्पीच अच्छी ये सेड ए सेडटा को रिपोर्टिंग भर कह सेडटा को रिपोर्टिंग भर कह जाए ये रिपोर्टिंग भर जोटा सेड बोली कह रिपोर्टिंग भर अनुसार एगुड़ाक चेंज हुए स्टेटमेंटा परिवर्तन हुए किंतु जस्ट गोटे गाइडलाइन मुझे तुम डिस्कशन कर सेंटेन्सटा गोटे यूनिवर्सल ट्रुथ हो साइंटिफिक ट्रुथ हो किसी परिवर्तन हो सो दैट द आंसर विल बी द
The teacher said that the sun rises in the east. It is the answer. आम लक्ष्य करने पड़े फर्स्ट ऑफ़ ऑल ये इनवर्टेड कॉमा जोटा इंडेक्स स्पेस रे रिमूव है ना. नेक्स्ट एच इट इज यूनिवर्सल ट्रुथ देयर विल बी नो चेंज एवं यूनिवर्सल ट्रुथ देख एठी कोनसी परिवर्तन हला नै. आम नेक्स्ट एग्जांपल डिस्कशन करवा क्वेश्चन विथ आंसर क्वेश्चंस विथ आंसर. नंबर टू my friend said to me did you go to market. तो आमको लक्ष्य करने पड़ो ये जो सेंटेन्सटा गोटे इस क्वेश्चन तो एनी इंटरोगेटिव सेंटेंस दैट इज नॉट अलाउड. कौन सी इंटरोगेटिव सेंटेंस रहा व्हेदर इट मे बी यस नो और इट मे बी डब्ल्यूएच वर्ड डब्ल्यूएच वर्ड हो बा यस नो क्वेश्चन हो सती आउ दैट लगे ना. आउ ये रिपोर्टिंग भर्ब अच्छे मु तुमको आगर जस्ट डिस्कशन कर आस्क नहीं जो सो द आंसर इज दैट माय फ्रेंड आस्क्ड मी दिस इज करेक्ट नॉट आस्क्ड टू मी इट इज रॉन्ग. आस्क्ड मी इफ और वेदर रु गोटे नाम ये जो सब्जेक्टा यू अच्छे यहाँ चेंजेस हो यूटा आई हम बिकज इट मी अच्छे ये हिम थी ये हिटा ये जेहेतु मी अच्छे से आई हो सो इफ आई हेड गन टू मार्केट फुल स्टॉप. आ क्वेश्चन मार्क रही डायरेक्ट स्पीच थिला बोले क्वेश्चन मार्क रहला इंडायरेक्ट स्पीच थिला बो सेटा फुल स्टॉप बिकॉज एटा गुटे सेंटेंस दीटा क्लॉज आला. तो एटी आई हैड गॉन आउट मींस दीटा इज अ सिंपल पास्ट टेंस रे कहियले जस्ट जो जगह रे स्टेटमेंटा सिंपल पास्ट थिबो इंडायरेक्ट स्पीच सेटा पास्ट परफेक्ट आबो. दिस इज नंबर नेक्स्ट नंबर थ्री राजा सेटू रानी प्लीज गिव मी योर डिक्शनरी.
सो ए सेंटेंस रे लक्ष्य करबे एटा होछ गोटे इंपरेटिव सेंटेंस रिक्वेस्ट अर्थ व्यवहार कराई छे आ प्रथमे वर्ब ही यूज कराई छे तनो आई हैव जस्ट डिस्कस्ड इंपरेटिव सेंटेंस पर खाली मेन वर्ब पर टू लागि छे अभी रिपोर्टिंग होटा परिवर्तन हो जेहेतु अछि प्लीज अछि आम एटली इंडियर स्पीच करवा से रिक्वेस्ट कर राजा रिक्वेस्टेड रानी नॉट रिक्वेस्टेड टू दिस इज रॉन्ग टू गिव हिम सो हियर मी मीन्स राजा एंड हियर मीन्स रानी हर डिक्शनरी बिकॉज जितेबले स्पीच टा कन्वर्ट हुए तेनाली प्रोनाउन जहाँ भी थी सब्जेक्ट आमको लक्ष्य करा पड़ो यहाँ आम बुझे पड़े एक्चुअली मी टा किए प्लीज गिव मी रेफर्स टू राजा तेना कन्वर्टेबल मन से ही मीज इयर डिक्शनरी मीन्स रानीज डिक्शनरी तो हर डिक्शनरी नेक्स्ट नंबर फोर The commander said, "March on." Of course, it is an imperative sentence. This is reporting verb. So here it may be converted to the commander commanded. I'm going to say the commander ordered me to say, but not requested. The commander commanded or ordered to march on. The commander ordered to march on. तो यार अर्थ वाला एनी इंपरेटिव सेंटेंस को आई गिवन टू एग्जांपल जिते बेले भी हमें चेंज करिबा ता पूर्वरु गुटिए मेन वर्ब पूर्वरु टू लागि जइबो Next, number five. The principal said to me,
Where are you living? So, ये जो क्वेश्चन था जोड़ा कि डब्ल्यू चल रहा है तार जो भी डब्ल्यू चल रहा हूँ भाई ये सुनो सबसे क्वेश्चन का आंसर तो लोग करेगा और दैट लाइक यू वाला इट एक्सेप्शनल बोली आई हैव ऑलरेडी टोल्ड दैट दिस इज एक्सेप्शनल सो The principal asked me, "Where I was sleeping?" I'm going to take you to. जो जगह डब्ल्यू एच वर्ड थी डेफिनेटली भरटा लास्ट को आस अलरेडी ये दीटा क्लास दट हुयर आई वाज लिविंग आउ द प्रिंसिपल आस्किंग जो दीटा क्लास मझीरे जो डब्ल्यू एच वर्ड थी डेफिनेटली भरटा लास्ट को ही जीव any double word next number 6 My friend said let us go for a picnic generally I am learning to is it a late like a set up an imperative sentence to say structure a paribha आ गोटे अलग स्ट्रक्चर भी ये करहब दैट मीन जेहेतु लेट अस अच्छे जो लेट थो आम रिपोर्टिंग भरटा को सजेस्टेड लिख सजेस्ट कर सो माय फ्रेंड सजेस्टेड दैट गो फॉर ए पिकनिक एमती भी करी परिवा नेक्स्ट इंपरेटिव स्ट्रक्चर जदि करिवा माय फ्रेंड सजेस्टेड to go for a picnic emiti kari pariba karan imperative sentence guru ka to lagibo that lagibo nahi kin upra ta se structure karaje nahi ti changes kari karaje next number 7
the tourist guide said what a beautiful scenery it is. What a beautiful scenery it is. ଏଇଟାକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ କରିବା ଇଂରାଜୀ ସ୍ପିଚ୍ରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ଆମକୁ ଜାଣିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଏଇଟା କି ପ୍ରକାର ସେଣ୍ଟେନ୍ସ, ଏଇଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ଏକ୍ସକ୍ଲାମେଟୋରୀ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ କୁହାଯାଏ, ଏକ୍ସକ୍ଲାମେସନ୍ ମାର୍କ ଯେଉଁଠି ଥାଏ ଏକ୍ସକ୍ଲାମେଟୋରୀ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ, ସେଠି ହ୍ୱାଟ୍ ଲାଗେ ଆଉ ହାଉ ବି ଲାଗେ, ଏଇ ଦୁଇଟା ଡବ୍ଲ୍ୟୁଏଚ୍ ୱାର୍ଡ଼ରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହୁଏ ଏକ୍ସକ୍ଲାମେଟୋରୀ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ। ତେଣୁ ଏଇ ସେଣ୍ଟେନ୍ସକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ କନ୍ଭର୍ଟ କରିବା ଇଂରାଜୀ ସ୍ପିଚ୍କୁ, ଏଇ ଯେଉଁ ରିପୋର୍ଟିଂ ଭର୍ବଟା ଏକ୍ସକ୍ଲେମ୍ଡ ହେଇଯିବ। ଏବଂ ଆଉ ସେ ଏକ୍ସକ୍ଲାମେଟରୀ ଫର୍ମରେ ନ ରହି ଡିକ୍ଲାରେଟିଭ ଫର୍ମରେ ଆମକୁ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟଟାକୁ। ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନ୍ସ ଦ ଟୁରିଷ୍ଟ ଗାଇଡ୍ ସେଡ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଏ ଯେଉଁ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଥିଲା ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଏ ଭେରି ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ ସିନେରୀ। ଆଉ ଥରେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ଟା ଦ ଟୁରିଷ୍ଟ ଗାଇଡ୍ ସେଡ୍ ହ୍ୱାଟ୍ ଏ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ ସିନେରୀ ଇଟ୍ ଇଜ୍। ଏଇ ଏକ୍ସପ୍ଲାମେଟରୀ ସେଣ୍ଟେନ୍ସକୁ ଯେତେବେଳେ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଆମେ ଇଂରାଜୀ ସ୍ପିଚ୍ କରିବା ତା ଟୁରିଷ୍ଟ ଗାଇ ସେଡ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ବି କରିହେବ, ବା ତା ବଦଳରେ ଯେଉଁଟା କହିଲି ଏକ୍ସକ୍ଲେମ୍ଡ ଇଟ୍ ୱିଲ୍ ବି ଗୁଡ୍। ସେଡ୍ ଅପେକ୍ଷା କେତେ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଦ ଟୁରିଷ୍ଟ ଗାଇ ଏକ୍ସକ୍ଲେମ୍ଡ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଏ ଭେରି ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ ସିନେରୀ। ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବର ଏଇଟ୍ ୱିଲ୍ ଡିସ୍କସ୍ ଓନ୍ଲି 10 କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ଆମେ 10ଟା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ଆଉ 3ଟି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଦ ଟିଚର୍ ସାର୍ India became independent in 1947. So, ଏ ବାକ୍ୟଟା ଗୋଟେ ହିଷ୍ଟୋରିକାଲ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟକୁ ରେଫର କରୁଛି। ତେଣୁ କୌଣସି ହିଷ୍ଟୋରିକାଲ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ କେତେବେଳେ ବି ଯେଉଁ ଟେନ୍ସ ହଉଥିବ ନା କାହିଁକି ପରିବର୍ତ୍ତନ ହବ ନାହିଁ, ସେ ତ ପାଷ୍ଟ ଟେନ୍ସ ଥିବ ଡେଫିନେଟଲି। ତେଣୁ ଖାଲି ଗୋଟେ ଦ୍ୟାଟ୍ ଲାଗିଯିବ, ସୋ ଦ ଆନ୍ସର୍ ୱିଲ୍ ବି ଦ୍ୟାଟ୍ ଦ ଟିଚର୍ ସେଡ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଣ୍ଡିଆ became independent in 1947. ତେଣୁ 1947 ମସିହାରେ ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନ ହୋଇଥିଲା, ତେଣୁ ଏହି ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଆଉ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେବନି। ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବର 9 ମାଇ ମଦର ସେଡ୍ ୟୁ ମଷ୍ଟ
go to market. So eight most of the moral obligation. Then a most to change kari ame had to kari. So the answer will be my mother said that jehetu is you eta I kari I had to go to market. The last question. Question number 10. The teacher said to me, can you solve this problem? तो गुड़े डिस्कशन करी से लड़ी है जो यस नो क्वेश्चन चोट भी यस नो क्वेश्चन थे वो अबे इफ और वेदर इतने गुड़े सिलेक्ट करी की लक्ष्य और गैट लगी होना है एवं ये रिपोर्टिंग हम टा आस्क रही जो So the answer is that the teacher asked me, not asked to me, it is wrong, whether or if jekon se gute lagi in terms of jehetu ti me ache eta I jibo whether I could it can ache could solve that problem This is that is one. Well, last time, full stop here. Not question mark. That just so good as one direct special question mark. In the indirect special, so full stop here. Then data class is one. Cutie sentence, but two class. So that a in the jahan toh jee me achi, then sir a chance is one. I am a jahan toh toh achi. ଏସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ସେଇଥିପାଇଁ ଏଇ ଭାବରେ ଗୋଟେ ଆମକୁ ମଦ କଲା ଯାଉଛନ୍ତି ଏଇଠି